हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पीसी वाला यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन लोगों के बारे में जिन्होंने नया नया पीसी बिल्ड किया है, ताज़ी ताज़ी विंडो इंस्टॉल करी है, एकदम ताज़े ताज़े गेम्स उसके अंदर इंस्टॉल किए हैं। और मैं आपको कुछ ऐसी 5 चीज़ें बताने वाला हूं जो आपको करनी चाहिए उस ताज़े ताज़े पीसी बिल्ड के साथ, जो कि इंपॉर्टेंट है और जो आपके काम आएंगी। तो उन 5 चीज़ों के बारे में बात करने से पहले एक छोटा सा मैसेज हमारे स्पॉन्सर्स की तरफ से। अपने गेमिंग एक्सपीरियंस एंड स्ट्रीमिंग एक्सपीरियंस को दे आज ही 7.1 सराउंड साउंड का मज़ा विद Corsair HS60। ये प्रोवाइड करता है आपको ऑसम साउंड क्वालिटी, डिटैचेबल माइक्रोफोन फंक्शनैलिटी, इजीली एक्सेसिबल वॉल्यूम एंड माइक कंट्रोल्स, कंफर्टेबल फोम्स आपको मिलती हैं बोथ ईयर कप्स एंड हेडबैंड में, एंड ऑफ कोर्स Corsair की तरफ से आने वाला प्रीमियम एंड एलिगेंट लुक। आज ही घर लेके आए Corsair HS60। लिंक्स आर इन द डिस्क्रिप्शन। तो पहली चीज़ जो आपको, टिप नंबर 1 जो आपको करनी चाहिए वो है ड्राइवर एंड बायोस अपडेट्स। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है बायोस अपडेट्स। अब देखो, आपने बायोस अपडेट्स इंपॉर्टेंट क्यों है, मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, सुनने में बड़ा कॉमन लगता है लेकिन ये बहुत ही क्रूशल चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसलिए क्योंकि अगर आपको याद हो, जब राइजन लॉन्च हुआ था तो मेमोरी कंपैटिबिलिटी इशूज़ आ रहे थे और वो जो है वो धीरे धीरे फिक्स हुए बायोस अपडेट्स के थ्रू। तो बायोस अपडेट्स के थ्रू बहुत सारी चीज़ें फिक्स होती हैं। आपको स्पेक्टर एंड मेल्टडाउन याद होगा, जब इंटेल की वाट लग गई थी, जब ये बग्स और ये वनरेबिलिटीज़ जब निकल के आई थी, तो जो है वो विंडोज़ अपडेट के थ्रू, बायोस अपडेट के थ्रू जो है वो कुछ फिक्स की गई। तो बायोस अपडेट जो है होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप अपने सिस्टम में बायोस अपडेट करते हो तो हो सकता है उसके अंदर कुछ लेटेस्ट पैचेस आए हों, कुछ लेटेस्ट मे बी बग फिक्सेस आए हों। तो वो चीज़ें बायोस अपडेट करनी ज़रूरी है। बायोस अपडेट करने में मुश्किल से आपको 5 मिनट लगेंगे। अपने मदरबोर्ड की साइट पे जाओ, अपने मदरबोर्ड को सेलेक्ट करो, मॉडल्स के बीच में जो जो भी आपके मदरबोर्ड का मॉडल है उसको सेलेक्ट करो, उसके सपोर्ट सेक्शन में जाओ, लेटेस्ट बायोस डाउनलोड करो, उसे पेन ड्राइव में डालो और उसके बाद उसे इंस्टॉल कर लो। मतलब फिर उसके बाद जो है बायोस में जाओ, बायोस में जाके पेन ड्राइव को सेलेक्ट करो और इंस्टॉल कर लो, लेटेस्ट बायोस अपडेट कर लो, इंस्टॉल नहीं अपडेट कर लो। तो बायोस अपडेट कर लो एंड ड्राइवर अपडेट्स। आपके पास जो भी ग्राफिक ड्राइवर्स हैं, आपके चिपसेट ड्राइवर्स हैं, आपके जो भी अलाना फलाना ड्राइवर्स हैं, उनको जो है वो अपडेट कर लो, क्योंकि ग्राफिक ड्राइवर्स अपडेट करने से भी आपकी गेम से परफॉर्मेंस बेनिफिट्स मिलते हैं। कई बार कुछ गेम्स जो है होते हैं वो किसी टाइटल में जो है वो कम परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं, तो जो है वो एनवीडिया या AMD जैसे ब्रांड्स जो है वो अपने ड्राइवर अपडेट्स निकालते हैं जिनसे आपको परफॉर्मेंस बूस्ट देखने को मिलता है। तो प्लीज़ बायोस एंड ड्राइवर अपडेट करना ना भूलें। बढ़ते हैं अपने टिप नंबर 2 की तरफ। टिप नंबर 2 है XMP प्रोफाइल या फिर एक्सट्रीम मेमोरी प्रोफाइल। ये चीज़ करनी भी ज़रूरी है। हो सकता है आप में से कई लोगों ने 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम ली हो, किसी ने 3400 मेगाहर्ट्ज़ की ली हो, किसी ने 3600 मेगाहर्ट्ज़ की रैम ली हो, किसी ने 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम ली होगी। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि वो दिखाता सिस्टम में सिर्फ 2133 है। अब वो ऐसा क्यों दिखाता है? क्योंकि वो जो आपकी 3000 मेगाहर्ट्ज़, 3200 मेगाहर्ट्ज़, 3400 मेगाहर्ट्ज़, ये सारी जो हैं वो एक्सट्रीम मेमोरी प्रोफाइल्स हैं, यानी XMP प्रोफाइल्स हैं। अगर आपको ये स्पीड्स चाहिए तो कुछ कुछ मदरबोर्ड्स तो ऑटोमेटिकली इसको डिटेक्ट कर लेते हैं, बस कुछ मदरबोर्ड्स में आपको जो है वो बायोस में जाके XMP ऑन करना पड़ेगा, तब जाके आपका वो 3000 मेगाहर्ट्ज़ जो भी आपकी स्पीड है वो आपको सिस्टम में मिलेगी। तो अगर आपने कोई मेमोरी 3000 मेगाहर्ट्ज़ जैसी, 3200 जैसी कोई मेमोरी ली हुई है, तो उसको जाके बायोस में इनेबल कर लीजिए XMP प्रोफाइल, और आपकी जो वो मेमोरी, आपकी जो भी एडवर्टाइज रेटेड स्पीड है उस पर चलने लगेगी। अगली जो टिप है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप है, ये टिप नंबर 3। मैं हर किसी को देता हूँ, और जब भी मैं कोई नया पीसी बिल्ड करता हूँ या कोई अपना CPU या ग्राफिक कार्ड चेंज करता हूँ तो मैं ये चीज़ ज़रूर करता हूँ। तो ये जो टिप है ये है बेंचमार्क। अब देखो, आप एक कोई सिनेबेंच जैसा कोई एक बेंचमार्क डाउनलोड मान लो, या कोई एक ग्राफिक कार्ड के लिए 3D मार्क डाउनलोड मान लो, या सुपर पोजीशन मान लो, ठीक है, कुछ भी आपको जो अच्छा सूटेबल लगे वो आप डाउनलोड मान लो, और उससे उसके बाद अपने CPU GPU को बेंचमार्क करो। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको पता चलेगा कि आपका सिस्टम जो है वो एकदम ऑप्टिमल चल रहा है, कोई क्रैश नहीं हो रहा है, कुछ इशू नहीं आ रहे हैं, टेम्परेचर्स आपके कितने हैं, वो सारी चीज़ें देख लो। सिनेबेंच से आप अपना CPU का स्कोर कंपेयर कर सकते हो कि आपका CPU क्या आपको जितनी परफॉर्मेंस देनी चाहिए उतनी दे रहा है, आपको कोई डिफेक्टिव CPU तो नहीं मिल गया, कोई किसी ने जो है वो सेकंड हैंड या कोई ख़राब चीज़ तो आपको नहीं पकड़ा दी, आपका ग्राफिक कार्ड अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है नहीं दे रहा है, उसके टेम्परेचर्स तो ज़्यादा नहीं आ रहे हैं कहीं। कभी कभी क्या होता है, आपने जो है वो CPU लगाया, CPU के ऊपर जब आप कूलर लगा रहे थे तो कूलर में जो है वो प्री अप्लाइड थर्मल पेस्ट होता है, तो आपने मान लो ऊपर के 2 स्क्रू पहले लगाए, नीचे के 2 स्क्रू बाद में लगाए, तो हो सकता है थर्मल पेस्ट एक तरफ तो अच्छे से लगा CPU के, लेकिन एक तरफ नहीं लगा, कुछ भी इशू हो सकता है। हो सकता है आपने ढंग से नहीं लगाया, आपकी उंगली उंगली लग गई हो थर्मल पेस्ट में, कुछ भी इशू हो सकता है। हो सकता है आपका जो मूवी वूवी देख रहे हो तो टेम्परेचर कम है, आपको कुछ पता नहीं चल रहा, लेकिन जैसे ही आप जो है वो गेम खेलना शुरू कर रहे हैं, पंखे कुछ ज़्यादा ही तेज़ घूम रहे हैं, तो हो सकता है वो आपका थर्मल पेस्ट ढंग से ना लगा हो। तो वो पता कैसे चलेगा? तो वो पता ऐसे चलेगा कि आपको बेंचमार्क करना है, बेंचमार्क को टेम्परेचर देखने हैं, अगर बहुत ही ज़्यादा ऊपर जा रहे हैं तो मतलब
कुछ इशू है, या आपको हो सकता है प्रोडक्ट फॉल्टी हो, कुछ इशू हो, तो वो आप बेंचमार्क करके पता लगा सकते हो। और एक नए सिस्टम के साथ बेंचमार्क करना अच्छा रहता है। आपको प्रॉब्लम बाद में पता चले, उससे अच्छा आप बेंचमार्क करके पहले ही पता लगा लो। तो बेंचमार्क करना ज़रूरी है। अगली जो टिप मैं देने जा रहा हूँ, टिप नंबर 4, ये है मॉनिटर्स के रिगार्डिंग। आप में से कई लोग होंगे जिनके पास LG का 22MP68VQ जैसा मॉनिटर होगा, जो मेरे पास है। ये किसी और के पास जो होगा वो 240 हर्ट्ज़ का मॉनिटर होगा, किसी पे 144 हर्ट्ज़ का मॉनिटर होगा, किसी पे 120 हर्ट्ज़ का मॉनिटर होगा। अलग अलग रिफ्रेश रेट के मॉनिटर होते हैं। कुछ मॉनिटर ऐसे होते हैं जिनमें जैसे ही आप अपना ग्राफिक कार्ड और सब कुछ लगाते हो, वो नॉर्मली जो भी उनका रिफ्रेश रेट होता है 120 हर्ट्ज़ 144 हर्ट्ज़ उस पर चलते हैं। लेकिन कई मॉनिटर्स आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिनमें आपको पहले तो वो नॉर्मली 60 हर्ट्ज़ पे चलते हैं, लेकिन जब आपको मॉनिटर की सेटिंग्स में आप जाओगे तो वहाँ से आपको जाके जो है वो अपना जो भी उसकी रेटेड रिफ्रेश रेट है 144 हर्ट्ज़ है या 75 हर्ट्ज़ है या कुछ भी है 240 हर्ट्ज़ है, वो आपको या तो मॉनिटर के मेन्यू में जाके उसे सेट करना पड़ेगा, या आपको एनवीडिया ग्राफिक कार्ड है तो एनवीडिया के कंट्रोल पैनल से जाके, या AMD का ग्राफिक कार्ड है तो AMD की जो भी रेडियो सेटिंग्स है वहाँ से जाके आपको उसका जो भी रिफ्रेश रेट है वो सेट करना पड़ सकता है। कुछ में ये हो जाता है पहले से ही और कुछ में आपको करना पड़ता है। तो ये चीज़ भी आप करना ना भूलें। कहीं आपको लग रहा है कि मेरा मॉनिटर तो चल रहा है 144 हर्ट्ज़ में, लेकिन क्या बताओ 60 हर्ट्ज़ पे चल रहा हो, ठीक है, और वो आपका पहला PC है, तो आपको 60 और 144 हर्ट्ज़ में उतना अंतर पता होगा भी नहीं, तो आपको पता चलेगा भी नहीं। तो इससे अच्छा कि आप चेक कर लो। अगली जो मैं टिप देने जा रहा हूँ वो एक ऑप्शनल टिप है। मतलब कि कुछ लोगों के लिए हो सकती है कि ये फ़ायदेमंद हो और कुछ लोग इसे अपनाना चाहें, कुछ लोग जो हैं वो क्या पता ना भी अपनाना चाहें। और वो टिप है ओवरक्लॉकिंग। अगर आपका CPU GPU ग्राफिक कार्ड तो चलो सब सारे के सारे करते हैं ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट, लेकिन अगर आपका CPU और रैम, अगर आपके पास एक ओवरक्लॉकिंग सपोर्टेड मदरबोर्ड है तो हो सके तो अपने CPU को ओवरक्लॉक कीजिए, अपनी रैम को ओवरक्लॉक कीजिए। लिमिट में ही सही, थोड़ा ही सही, पर हो सके तो कीजिए। एक अच्छी चीज़ है करने के लिए। सिस्टम कुछ ख़राब आपका इतनी जल्दी होगा नहीं, कुछ दिक्कत होगी नहीं, आपको फ्री की परफॉर्मेंस मिलेगी। फ्री की परफॉर्मेंस के साथ जो है वो थोड़ा बहुत आपको PC हार्डवेयर के बारे में सीखने को मिलेगा कि वोल्टेजेस, CPU, ये सब चीज़ें कैसे काम करती हैं, ओवरक्लॉकिंग होती क्या है, ठीक है। हो सकता है पहले दिन ना करो जब नया नया सिस्टम बिल्ड किया हो, लेकिन मैं कहूँगा कि आपको करनी चाहिए ये चीज़। आपने जो हार्डवेयर लिया है उसके बारे में आपको थोड़ी बहुत पता होना चाहिए, और थोड़ी बहुत उसके अंदर से एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस निकालने में कोई गलत चीज़ है नहीं, और आपने उस चीज़ के आखिर में पैसे दिए हैं, ओवरक्लॉकिंग सपोर्टेड है वो। तो हो सके तो अपना मॉनिटर, अपनी रैम, अपना ग्राफिक कार्ड, अपना CPU, सब कुछ ओवरक्लॉक करो, मज़े करो। अच्छी लगी वीडियो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करो, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि वो लोग भी इनका फ़ायदा उठाएं टिप्स का। लाइक करो, और कोई चीज़ जो मैंने मिस कर दी उसे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर गाइस।